focus on the removal of permanent hardness, and we'll use the first method by washing soda method, that you add the washing soda in the water which contains the permanent hardness. And we have already discussed about the permanent hardness, that what all chemicals are there which are responsible for the permanent hardness, that was calcium chloride, calcium sulfate, magnesium chloride, magnesium sulfates were the main salts which are responsible for the permanent hardness. Now let's talk about this method when we are adding the washing soda to the water that contain the permanent hardness. First of all, we have to know that which chemical is being known as the washing soda. So you have to understand that sodium carbonate is the chemical which is used as a is being added to remove the permanent hardness. So what we do, we always take the sodium carbonate in calculated amount. I mean, you should know how much you are adding, 5 grams, 10 grams, that you should know. And you, when you add it in the water that contains the hardness and they contain the salts, they react with this. So this particular sodium carbonate, when added to a water which contains the permanent hardness, it reacts with the salts. First it reacts with the calcium chloride and it will give you a white PPT of calcium carbonate which is insoluble, and the remaining portion you get twice of NaCl. This way you see how this is being removed. So even magnesium chloride, if you take, so Na2CO3, MgCO3, it's again a white PPT which is insoluble. You get NaCl, twice of NaCl. Same way you can use magnesium sulfate with sodium carbonate. So MgCO3 plus Na2SO4. Same way you can use calcium sulfate with Na2CO3, which gives you CaCO3 plus Na2SO4. So these are the chemicals we can easily remove. Now what happened, that when you are adding these things, these are insoluble in nature, you can easily filter it, go for filtration, the PPT will be removed and the water that will be obtained is being there, which has these particular salts have been removed. So it's one of the best example. Now let's talk about the next example, that is Calgon process. So Calgon process is one of the prominent process that is being used, and it is very convenient method to just soften the hard water by removing the calcium ions and the magnesium ions from the water. So this is very easily removed, and basically it has been done with the addition of this sodium polymetaphosphate. Its formula is NaPO3 whole N. This N is why I am writing N over here, because this N, the value of N is sometimes more than 1000, is equal to 1000 or more than 1000, right? So the prominent chemicals which we are using nowadays is sodium hexametaphosphate, NaPO3 whole 6, and or Na2, it can be written in this manner also. ठीक है, ये सेम चीज़ को आप ऐसे भी लिख सकते हैं. ठीक है, 6 था ना, अगर इसको अंदर मल्टीप्लीकेशन करेंगे, अगर आप इसको देखेंगे तो इट इज़ Na6PO3 होल 6 है, ऐसे आएगा. तो इंस्टेड ऑफ राइटिंग इन दिस मैनर, यू राइट डाउन इन दिस मैनर. सो दिस पर्टिकुलर द केमिकल जनरली इज नोन एज अ कॉम्प्लेक्स सॉल्ट. ये कॉम्प्लेक्स सॉल्ट होता है, और जो कॉम्प्लेक्स जो बेसिकली हमें ये कैलगॉन ट्रेड नेम होता है इस कॉम्प्लेक्स सॉल्ट का. ठीक है, सो द ट्रेड नेम जो है वो आपका ट्रेड नेम इज वॉट Calgon. Now let's see what happened. We are focusing on the reaction part first. I'm writing it. So we are just taking the chemicals, the same chemical we are using. So ions, it's replacing the ions. So calcium plus 2 ions has been there, it's been replaced. आप यहाँ पे remove कर सकते हैं. तो ये easily क्या हो जाता है, आपका remove हो जाता है calcium ion. ठीक है, और Na+ आपको ions ऐसे मिल जाते हैं. ऐसे यहाँ magnesium को आप replace कर दीजिए,
और क्या सोडियम आयन से तो ईजिली रिप्लेस हो जाएगा, मैग्नीशियम लग जाएगा और Na प्लस आयन्स आपको मिल जाएगा। ये बेसिकली क्या होता है ना, ये जो कॉम्प्लेक्स सॉल्ट्स जो बने हैं, बोथ द कॉम्प्लेक्स सॉल्ट्स आर बीन फॉर्म एंड दीज कॉम्प्लेक्स सॉल्ट्स रिमेन डिजॉल्व इन द वाटर, ये वाटर में डिजॉल्व करते हैं एंड दे डू नॉट कॉजेज द हार्डनेस और आपके जो आयन्स होते हैं ये रिमूव हो जाते हैं। नाउ योर वाटर इज बीन फ्री फ्रॉम दिस थिंग एंड इट इज़ बीन ट्रैप्ड बाय द कैल्गॉन। तो ये जो सॉल्ट्स बने हैं, वो जो आपने लिया था कैल्गॉन है ना, जो आप लेते हैं केमिकल, तो इसी में ये क्या है कि ट्रैप्ड हो जाता है, तो ये अनडिजॉल्व फॉर्म में रहता है। तो दिस वे द वाटर इज़ बीन प्योरीफाइड। नाउ वी हैव अनदर मेथड ऑल्सो, दैट इज आयन एक्सचेंज मेथड। नाउ वी विल फोकस ऑन दिस थिंग, आयन एक्सचेंज मेथड। बाय द नेम यू कैन अंडरस्टैंड दैट वी आर एक्सचेंजिंग द आयन्स। तो बेसिकली वी टुक दोज आयन्स विच कैन ईजली रिप्लेस द, दिस इज अ मॉडर्न मेथड फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू अंडरस्टैंड, ऑफ सॉफ्टनिंग द हार्ड वाटर। यू आर सिंपली जस्ट इन दिस टेक्निक, यू आर जस्ट सिंपली द रिमूविंग द आयन्स। यू नो दीज आयन्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द हार्डनेस एंड वी आर जस्ट रिप्लेसिंग दीज आयन्स बाय सम अदर अदर आयन्स। सो यू कैन यूज दैट थिंग एंड वी आर सिंपली जैसे फॉर एग्जाम्पल वी कैन रिप्लेस इट विद द सोडियम आयन और एल्यूमिनियम आयन, दिस वे वी कैन सी। सो वील सी टू इट दैट हाउ वी कैन रिमूव इट एंड वी आर सिंपली यूजिंग द आयन एक्सचेंज। तो आयन एक्सचेंज मेथड है, तो उसमें ऑपरेटर्स विच यू विल यूज विल बी आयन एक्सचेंजर मेथड, एक्सचेंजर यू यूज। सो दिस इज द ऑपरेटर्स विच इज यूज, दिस इज बेसिकली दिस पर्टिकुलर आयन एक्सचेंज जो ऑपरेटर है आपका, बेसिकली दिस पर्टिकुलर ऑपरेटर इज बीन यूज टू रिमूव द इनऑर्गेनिक एटायन ऑल्सो एंड ऑर्गेनिक आयन्स ऑल्सो। तो हमारे पास ये दो तरीके के आयन एक्सचेंजर्स आते हैं, एक होता है वन इज योर इनऑर्गेनिक आयन एक्सचेंजर एंड अदर इज योर ऑर्गेनिक आयन एक्सचेंजर। ठीक है, क्योंकि जो ऊपर वाला होगा वो सिर्फ इनऑर्गेनिक आयन्स को ही रिमूव करेगा और ये वाला जो होगा ऑर्गेनिक वाला वो ऑर्गेनिक आयन्स को एक्सचेंज करेगा। ठीक है, तो नाउ लेट्स टॉक अबाउट द फर्स्ट वन, दैट इज़ इनऑर्गेनिक आयन एक्सचेंजर। सो इन दिस थिंग यू हैव टू रिमेंबर, जैसे अभी हमने अपना देखा था फर्स्ट मेथड में कि हमारे पास ये आयन्स थे कैल्शियम आयन्स एंड मैग्नीशियम आयन्स, हम इनको रिप्लेस करेंगे। तो इसमें आपको ये ऑलरेडी हार्ड वाटर में प्रेजेंट होता है, तो आप इसके लिए यू ऑलवेज टेक अ सॉल्ट एंड दैट सॉल्ट इज़ व्हाट, जियोलाइट। वी आर यूजिंग जियोलाइट एंड जियोलाइट में भी आप याद रखिए यू विल टेक सोडियम जियोलाइट, यू कैन टेक और यू कैन ऑल्सो कॉल्ड एज सोडियम एल्यूमिनियम ऑर्थो सिलिकेट। ठीक है, सोडियम एल्यूमिनियम से ऑर्थो सिलिकेट यू कैन यूज। सो इट्स फॉर्मूला इज Na2Al2SI2OA.H वाटर। ठीक है, इसको हम बोलते हैं परम्यूटाइट। ठीक, सो वी टेक दिस, ज़्यादातर जो भी सॉल्ट्स की, दिस सॉल्ट बिलोंग टू अ फैमिली और जो कि कॉम्प्लेक्स होता है जिसका नाम होता है जियोलाइट। ठीक है, जितने भी सॉल्ट्स इस तरह के आएंगे वो आपको जियोलाइट की ही मेम्बर होते हैं। ये आर्टिफिशियली हम बनाते हैं, सिंथेटिक आपका जियोलाइट है जो कि लैब्स में बनता है और ये इजली आपका रिमूव करेगा आयन। अब इसका काम कैसा होता है, सपोज़ करो आपके वाटर में इट कंटेन्स कैल्शियम आयन, यू आर यूजिंग दिस जियोलाइट, सो इट गोज़ फॉर अ रिएक्शन विद दैट पर्टिकुलर आयन। ठीक है, अब ये रिमूव कर देगा। अब जैसे यहाँ सोडियम दे रखा है, सोडियम को आयन्स एक्सचेंजर है ना, तो आयन्स को रिप्लेस करेगा, सोडियम की जगह अब क्या आ जाएगा, कैल्शियम आ जाएगा। टू एन ए आयन्स ही अलग हो जाएंगे, कैल्शियम आ गया आपका और कैल्शियम Al2SI2OA.H वाटर। ठीक है, तो ये आपका कौन सा बन जाएगा, कैल्शियम जियोलाइट। ठीक है, अब ऐसे ही आप ये ऊपर वाला क्या था आपका, सोडियम जियोलाइट विच इज़ ऑल्सो नोन एज परम्यूटाइट। ठीक है, अब आप क्या कर सकते हैं, यू कैन टेक मैग्नीशियम ऑल्सो, मैग्नीशियम को भी इससे करा लो, ओनली यू हैव टू जस्ट रिमूव दिस थिंग। देखो बैलेंसिंग के लिए इसकी वन बैलेंसी भाई, इनकी टू होती तो फर्क बनेगा, तो टू ए एन ए प्लस और प्लस एम जी ए एल टू एस आई टू ओ ए डॉट एक्स वाटर। तो ये क्या हो जाएगा आपका, मैग्नीशियम मैग्नीशियम जियोलाइट।
ठीक है, इस तरह से यू कैन ईजली, तो आयन एक्सचेंज मेथड हो गया, रेमिंग हो गया, ये इसकी एक प्रोसेस होती है, इस प्रोसेस को हम लोग देख लेते हैं कि कैसे होगा ये। नाउ चिल्ड्रन आई एम शोइंग यू दिस डायग्राम, दिस इज़ द आयन एक्सचेंजर विच इज़ वी आर यूजिंग एंड दिस इज अ परम्यूटाइड प्रोसेस फॉर सॉफ्टनिंग द हॉट वाटर। सो फ्रॉम हियर वी आर एडिंग द हॉट वाटर दैट कंटेन्स द कैल्शियम आयन्स एंड द मैग्नीशियम आयन्स एंड फ्रॉम हियर वी आर ऑल्सो एडिंग दिस, आई लेट यू नो वाई वी आर एडिंग एन ए सी एल, दिस पोर्शन आई टेल यू, बट जस्ट नाउ आई वॉन्ट टू जस्ट टेल यू अबाउट दिस दैट वॉट दिस पर्टिकुलर ऑपरेटर इज डूइंग। फ्रॉम हियर यू आर एडिंग द हॉट वाटर, दिस पर्टिकुलर कंटेनर कंटेन्स ओवर हियर योर परम्यूटाइड जो आपने अभी लिया था, जियोलाइट, सोडियम जियोलाइट आपने लिया था, और फ्रॉम हियर यू आर एडिंग द हार्ड वाटर एंड देर इज़ द आउटलेट इज बीन देयर, दिस इज़ द इनलेट, दिस इज़ द आउटलेट, फ्रॉम द इनलेट यू आर एडिंग द हार्ड वाटर एंड फ्रॉम द आउटलेट यू आर जस्ट रिमूविंग द सॉफ्ट वाटर। सो यू आर एडिंग द हार्ड वाटर फ्रॉम हियर, इट्स द परम्यूटाइट विच इज़ बीन देयर, दिस इज सोडियम जियोलाइट यू कैन यूज, सो पोटेशियम जियोलाइट यू ऑल्सो यू कैन, बट ओवर हियर यू यूज सोडियम जियोलाइट, सो यू आर यूजिंग इट एंड व्हेन यू आर एडिंग द हार्ड वाटर दिस पर्टिकुलर जियोलाइट हैज़ अ टेंडेंसी टू एब्जॉर्ब दीज आयंस। सो ओवर हियर वी हैव जस्ट नाउ वी हैव सीन द रिएक्शन दैट दिस पर्टिकुलर परम्यूटाइट इज बीन एब्जॉर्बिंग द कैल्शियम आयन एंड द मैग्नीशियम आयन, इट्स चेंजिंग इन अ डिफरेंट कंडीशन, सो दैट्स दिस पर्टिकुलर इंटायर प्रोसेस टेक्स अबाउट 12 hours for this particular permitted to absorb these calcium ions and magnesium ions. After that what happened, this particular permutate will be not be used again, you have to for again regenerate it after it. So what you will do, you will adding over here, jab ye pura used ho jayega to ab ye water mein jo calcium ion aur magnesium ion ko absorb nahi kar payega, to aapko kya karna padega, isko bhi aapko saaf karna padega wapas, usko waise bhai yahan niche आपने जैसे जब आपने डाला तो पूरा 12 आवर्स आपको लगे, इसने आप पानी को साफ़ करना शुरू करा और वो जो गंदगी थी वो नीचे हो गई और जो साफ़ वाटर था वो प्योर वाटर सॉफ्ट वाटर कम्स आउट फ्रॉम यर। नाउ दिस पर्टिकुलर परम्यूटेड विच यू आर यूजिंग इट आफ्टर 12 आवर्स इट कैन नॉट बी यूज अगेन, तो आप क्या करोगे, इसको दोबारा से प्योरीफाई करोगे, तो उसके लिए यू आर एडिंग द एन ए सी एल, क्योंकि आपको क्या करना है, सिर्फ आयन ही तो एक्सचेंज करने, तो आप दोबारा से एन ए सी एल जब डालोगे तो इसके अंदर जो कैल्शियम और मैग्नीशियम के आयन्स हैं वो रिप्लेस हो जाएंगे, वापस उसमें सोडियम लग जाएगा, अगेन यू कैन रीयूज इट, तो इट इज़ वंस अगेन रीजनरेटेड एंड बिकम्स रेडी फ्रेश यूज हो जाएगा एंड दोबारा अगेन वंस अगेन यू विल यूज इट फॉर द प्रोसेस अगेन। तो लेट्स सी दैट हाउ दिस इज हैपनिंग, आई यू गेटिंग माई पॉइंट, फ्रॉम हियर यू आर एडिंग द हार्ड वाटर, दिस परमिटेड टेक्स 12 आवर्स टू एब्जॉर्ब ऑल द कैल्शियम एंड मैग्नीशियम आयन, बट टिल 12 आवर्स यू कैन यूज इट, आफ्टर 12 आवर्स इट विल बी नॉट बी इन यूज, यू हैव टू वंस अगेन रीजनरेटेड एंड यू हैव टू रिमूव ऑल द कैल्शियम आयन एंड द मैग्नीशियम आयन फ्रॉम द परम्यूटाइट and for that we are adding NaCl from the top. So what happened ki that calcium ion and magnesium ion that has been coming over here, that has been formed a complex over here, which has been, you have just now you have seen that it has formed the calcium zeolite and the magnesium zeolite, so once again you have to regenerate it into to sodium zeolite, so that's why we are adding NaCl. Let's see the reaction how it's been happening. Now children, you are seeing this thing was happened now. Just now we have seen that when we are adding the sodium zeolite, calcium ion was there and it's been absorbed by this zeolite and this calcium zeolite was formed and Na ions was there. Now after 12 hours now that will not be used, so you have to regenerate it again and for the reuse purpose you have to add NaCl. Now what happened, again these calcium ions been replaced by the sodium ions and they once again they become the same as they were before. Now they'll be like that as they were in the earlier condition which we are using in the first reaction, and now you have CaCl2 is been formed, to put 2 over here because it's for balancing you have to do that, but again for the magnesium part put MgAl2Si2O8 water plus again twice of NaCl, it's give you Na2Al2Si2O8 X water and you will get MgCl2. So I think no issues of it, easily it's been replaced and you can reuse it. Now inorganic inorganic cation exchanger is been clear to you, so this particular portion is been coming in your, because inorganic ions were there, inorganic cation, कौन से हमने ions change करे थे, cation exchanger, I think this is clear to you all. Now this portion is clear. Now I think this is clear to you. This method is clear to you.
and I'll make a separate video for the organic ion exchanger because it's a big portion, and this will be a big video for that. So please focus on this part which we have discussed just now, the removal of permanent hardness by use of washing soda, Calgon process, ion exchange method, general idea. In that we have focused in inorganic cation exchanger, that is permuted process which we have seen. This particular thing you have to remember, keep it in mind, that is permuted process, it's also known as that, and inorganic cation exchanger also. So I think this is clear to you all, and please don't draw the diagrams when this type of question comes. Don't draw the diagram. Diagram is, there is no need for the drawing of diagram. Reactions are important in theoretical portion which we have discussed just now, so that you have to focus on.